हेलो भाई लोग यार, स्वागत है आप सभी का हमारे शानदार से यूट्यूब चैनल में। तो आज आपके सामने एक हार्ट वार्मिंग वीडियो आने वाला है और आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं इस सीपीयू को तब से क्यों दिखा रहा हूँ, लेकिन क्योंकि मैं अभी अपना शक्ल दिखाने के हालत में नहीं हूँ। और वहाँ जो है हमारा जो ये आप देख सकते हैं खटारा पीसी, इसको हम चेंज करने वाले हैं और उसके जगह हमारा बन रहा है नया पीसी और हमारी मदद कर रहे हैं हमारे प्यारे भैया बापी भैया। तो अभी बनाएंगे हमारा पीसी। तो ये शुरू करने तक आप एंजॉय कीजिए बी रोल।